आखिर क्या अंतर है पेट्रोल और डीजल इंजन में? तो देखिए, पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन एक ही सिद्धांत पर कार्य करते हैं, जिसमें सबसे पहले इंटेक, फिर कंप्रेशन, फिर पावर और अंत में एग्जॉस्ट। वही पेट्रोल इंजन पेट्रोल और हवा का मिश्रण अंदर लेता है और फिर स्पार्क प्लग उस कंप्रेस्ड मिश्रण को जला देता है। लेकिन वही डीजल इंजन बिल्कुल ही अलग तरीके से काम करता है। सबसे पहले डीजल इंजन सिर्फ हवा को अंदर लेता है और उसे पेट्रोल इंजन के मुकाबले ज्यादा कंप्रेस करता है, जिसके कारण कंप्रेस्ड हवा का तापमान 500 से 600 डिग्री तक पहुंच जाता है। और यहाँ पर स्पार्क प्लग की जगह इंजेक्टर लगा होता है, जो सिर्फ डीजल के स्प्रे करते ही डीजल जलकर हमें पावर स्ट्रोक देता है, जिसके कारण डीजल इंजन की एफिशिएंसी पेट्रोल इंजन से ज्यादा होता है। और एक दो अंतर आप कमेंट में बता दो। सबसे पहले डीजल इंजन सिर्फ हवा को अंदर लेता है और उसे पेट्रोल इंजन के मुकाबले ज्यादा कंप्रेस करता है, जिसके कारण कंप्रेस्ड हवा का तापमान 500 से 600 डिग्री तक पहुंच जाता है। और यहाँ पर स्पार्क प्लग की जगह इंजेक्टर लगा होता है, जो सिर्फ डीजल के स्प्रे करते ही डीजल जलकर हमें पावर स्ट्रोक देता है, जिसके कारण डीजल इंजन की एफिशिएंसी पेट्रोल इंजन से ज्यादा होता है। और एक दो अंतर आप कमेंट में बता दो। स्ट्रोक देता है, जिसके कारण डीजल इंजन की एफिशिएंसी पेट्रोल इंजन से ज्यादा होता है। और एक दो अंतर आप कमेंट में बता दो।